अध्याय आपको हमारे प्रोग्राम हस्ताक्षरों की अनुभूति में मिलेंगे। नमस्कार दर्शक मित्रों, अपना आज ना एमएटीवी ना कार्यक्रम में हस्ताक्षरों की अनुभूति कार्यक्रम नी अंदर फरी एक बार हूँ डॉक्टर कौशल्या देसाई एमएटीवी अने मारी तरफ थी नवरात्रि नी दरेक व्यक्तियों ने शुभकामना। दरेक दर्शक मित्रों ने अपने जणावी दईए के हवे नवरात्रि अपनी चाली रही छे अने नवरात्रि नी अंदर अपने घणा बधा एवा क्वेश्चनों छे, ए क्वेश्चनों पण साथे लेशुं। तो घणा बधा लोको जे छे अपने हिंदू धर्म नवरात्रि विषे जाणे छे पण बीजा लोको नथी जाणता, तो एने आजे अपने नवरात्रि विषे पण जणावशुं। અને મારા અને એમએટીવી તરફથી દરેક દર્શક મિત્રોને નવરાત્રિની શુભકામના અને ખૂબ જ સારી રીતે માતાજીનું વિધિ વિધાન કરો, સ્થાપન કરો અને ખૂબ બધા ગરબા લો, તાકે જીવનનો જે આનંદ છે એ અત્યારે આપણે માણી શકીએ છીએ અને એ જ જીવનમાં આપણે ઘણું બધું આજે જે તકલીફોને છે એ ઘડીક ભૂલી જશું અને આપણા જીવનની અંદર ઘણું બધું પરિવર્તન લાવવાને આપણે પૂરેપૂરા પ્રયત્ન કરી શકો। હું ગ્રાફોલોજીસ્ટ કૌશલ્યા દેસાઈ આપણા હસ્તાક્ષરોની અનુભૂતિ કાર્યક્રમની અંદર પાછલા એપિસોડમાં ઘણા બધા ક્વેશ્ચનો અધૂરા રહી ગયા હતા, એની આજે આપણે પૂર્ણ કરશું અને મારી પાસે આજે ઘણા બધા ઇમેલ્સ અને લેટરો આવ્યા છે જેને કારણે આપણે પ્રશ્નોના ઉત્તરો પણ આપી શકીશું। અને આપણો આ લાઈવ કાર્યક્રમ છે તો ફોન લાઈન આપણી ખુલ્લી ગઈ છે અને તમારા જે ક્વેશ્ચનો છે એ ક્વેશ્ચનો તમે કરી શકો છો। ફરી દર્શક મિત્રોને જણાવી દઈએ કે આપણો જે આ ગ્રાફોલોજીનો કાર્યક્રમ છે એ ગ્રાફોલોજીનો કાર્યક્રમ શું છે એ આપણે થોડુંક આમ તો પહેલા જણાવી દઈએ। તો આપણે જોઈએ કે ગ્રાફોલોજી એટલે એક નાના એવા હસ્તાક્ષરો છે, હસ્તાક્ષરોમાંથી આપણે આપણા લાઈફ વિશે જાણવું હોય તો આપણે આરામથી એમાંથી જાણી શકીએ છીએ અને આ એક પ્રકારનું સાયન્સ છે। તો સાયન્સની અંદર આપણે આજે ઘણી બધી તરક્કી થઈ રહી છે ત્યારે આપણે ગ્રાફોલોજી જેવી વસ્તુ જ્યારે આપણા લુપ્ત થતી જતી હતી ત્યારે આપણે એને ફરી એકવાર લાવ્યા છીએ અને એનાથી જીવનમાં પરિવર્તન લાવવાની પૂરેપૂરી આપણે ટ્રાય કરી રહ્યા છીએ। અને જો એક નાની એવડી સહીમાં ફેરફાર કરવાથી અથવા તો આપણને એમાંથી જણાઈ જાય કે આવનાર ભવિષ્યની અંદર આપણને કઈ પ્રકારની તકલીફો છે, શું થવાનું છે કે લાભ થવાનો છે, તો આપણે એને આપણે એક અમૂલ્ય વરદાન સમજી અને એ પણ આપણે કરી શકીએ છીએ। તો આપણો જે ગ્રાફોલોજી છે એ આપણું હિન્દુ શાસ્ત્રના વર્ષો પુરાણું આ શાસ્ત્ર છે અને એમાંથી જ આપણને કંઈક આપણા જીવનમાં અથવા બીજાના જીવનમાં પણ આપણને જાણવાનો પૂરેપૂરો ચાન્સ મળે છે। તો આપણે જોઈએ કે આ કાર્યક્રમની અંદર ઘણા બધા દર્શક મિત્રોએ આપણને એક ક્વેશ્ચન કર્યા હતા અને ગઈ વખતે જે પ્રશ્ન અધૂરો રહ્યો હતો એને પહેલા આપણે પૂરો કરીએ અને તમારે જો કોઈ પ્રશ્ન હોય તો એ પ્રશ્ન તમે કરી શકો છો। આપણા કાર્યક્રમની અંદર ઘણા બધા એવા લોકો છે જેને પ્રશ્ન કરવા છે પણ એમને પ્રશ્નોની સાથે વિચાર આવ્યા કરે છે કે શું સાચું છે કે ખોટું છે। તો હું તમને જણાવી દઉં કે આ એક પ્રકારનું સાયન્સ છે, આપણો હિન્દુનું શાસ્ત્ર છે અને આપણે કહીએ કે આ વર્ષો પુરાણું છે। આ ખાલી એક આપણે લુપ્ત થતું હતું એને આપણે ફરી એકવાર કર્યું છે। એ જ રીતે જે રીતે ગ્રાફોલોજી છે, ગ્રાફોલોજી જે છે એ એસ્ટ્રોલોજી છે, પામેસ્ટ્રી છે, ટેરટ કાર્ડ છે કે ફેંગશુઈ છે, કોઈ પણ વસ્તુની અંદરથી આપણે જો જીવન વિશે જાણવું હોય એ જ રીતે આમાંથી પણ આપણે જાણી શકીએ છીએ। તો આજે આપણે જોઈએ પહેલા કે નવરાત્રી વિશે કે માતાજી વિશે કે કોઈ પણ વસ્તુ વિશે કરીએ પહેલા પાછલી વખતનો જે પ્રશ્ન છે પ્રશ્નનો ઉત્તર આપણે પૂરો કરીએ। તો મને ગઈ વખતે પૂછવામાં આવ્યું હતું કે હસ્તાક્ષરો બે પ્રકારના કરતા હોય અને શું જીવનમાં ફેરફાર આવે, જીવન કેવું હોવું જોઈએ જો બે હસ્તાક્ષરો કરવામાં આવતા હોય। તો આ ક્વેશ્ચન મને પૂછેલો ટેક્સાસથી યુથ, તો એમને આપણે આન્સર કર્યો કે બે જ્યારે સિગ્નેચરો અલગ અલગ પ્રકારની કરવામાં આવે છે ત્યારે ડિફરન્ટ પ્રકારનું
जीवन हो बार कसुक देखाता हो अंदर कसुक देखाता हो जयरे अपने एम कही अपने कई कई जाए पी जय तेरे कई जुदूज एनु बिहेव हो अथवा जुदूज काम कर तो आप जो है कि मेरी पास एक बे एक व्यक्ति बे हस्ताक्षरों तो आप जोशु कि एक मोटा है एक नाना है तो आ बे प्रकार हस्ताक्षरों ने मैंने टेक्सास मोकला है आप जो है कि आज बे हस्ताक्षरों एम बने में भविष्य अलग प्रकार तो आप जो है कि मोटा जो सीग्नेचर है एनी अंदर जो जोवामां आवे तो एने पोतानो बिजनेस होवो जोईए अने ए टूंक ज समयनी अंदर मिनिमम चार पांच वर्षनी अंदर ए बिजनेस मां मोटो लॉस थयो होय अने एने तमारे बंद करवो पड्यो होय छे अने जो स्मोल सिग्नेचर जोवामां आवे तो एमां आपणे जोशुं के एमां एना नेचर कंईक डिफरंट प्रकारनो छे अने घणीवार केवुं वर्तन करता होय छे आपणे खबर ज नथी पड़ती अने आवी रीतना बे सिग्नेचर यूज करवाथी बे प्रकारनी लाइफ आपणे जीवता होय छे तो घणा दर्शक मित्रों एम थाय छे कि एक ज सिग्नेचर घणीवार नथी यूज थता एनी साथे आपणे जोयुं छे के शास्त्रनी अंदर आपणे पहेला जूना जमानामां एवुं हतुं के आपणे व्यक्तिनु मोढुं जोईने अथवा एनुं रूपरंग जोईने पहेला नाम पाडवामां आवतुं अथवा एमना गुण जोईने माता पिता के फई नाम पाडता हता पण अत्यारे एवुं नथी होतुं केम के कंईक राशि जुदी होय छे अने नाम पण जुदुं होय छे ज्यारे राशि जुदी अने नाम जुदुं होय छे त्यारे बे प्रकारनुं आपणे फळ जीवननी अंदर भोगवता होय छे राशिनुं पण अने आपणुं जे नाम राखेलुं छे ए नामनुं महत्व आपणा जीवन साथे जोडायेलुं छे तेथी ए बे नाम जोडाय छे अने ज्यारे राशि अने नाम बे वस्तु भेगी थाय छे त्यारे तमारुं जीवन बे प्रकारनुं जोवा मळे छे अने तमारा जीवननी अंदर घणी बधी जे तकलीफ होय छे एना कारणे होय छे केम के आपणे जन्मनी साथे आपणे राशि आपणुं नाम आपणे लईने आवीए छीए अने जो एना ज थी आपणे आपणा नामने बोलावामां आवे तो एनुं महत्व छे तो घणा दर्शक मित्रों ने एम थशे के राशि अने नामने एने शुं लेवा देवा तो आपणे एम कहीए के पेला तमारा फेसनो आकार जोई अथवा तो रंगरूप जोईने ज्यारे नाम पाडता त्यारे एमां तमारा एवा प्रकारना गुण जोवामां आवता त्यारे तमारुं नाम पाडवामां आवतुं पण अत्यारे डिफरंट होय छे अने घणीवार तो आपणा जे नामनो अर्थ छे ए अर्थ पण आपणने खबर होती नथी केम के ए अर्थनी अंदर संपूर्ण जीवन आपणुं समायेलुं छे ए ज रीते आ जे बे हस्ताक्षरो छे ए बन्ने हस्ताक्षरोनुं घणुं अलग महत्व छे अने बन्नानुं भविष्य साव जुदी प्रकारनुं होय छे तो आपणे जोईए के गया वखते जे प्रश्न हतो जे बे हस्ताक्षरोना ए हस्ताक्षरोनुं आपणे आजे जोईए तो हजी मने आजे घणा बधा क्वेश्चन आव्या छे ए प्रमाणे आपणे जोईए तो मने एक सिंगापुर अने स्पेन ए बे व्यक्तिए एक ज प्रकारनो क्वेश्चन करीने मोकल्यो छे तो एमणे लख्युं छे के मारे जमीननो बिजनेस छे तो तेमां अमुक मकान छे ए मकान वेचाता नथी अने अमुक जे मकान छे एनुं शुं करूं एक प्रकारनुं वास्तुशास्त्र प्रमाणे कई रीते फेरफार करी अने मकाननुं वेचाण करूं तो आपणे जोईए के बन्ने जणानो स्पेन अने टेक्सास थी बन्ने जग्याएथी एक ज क्वेश्चन आव्यो छे केम के बन्ने हुं मानुं छुं के बन्ने बिल्डर हशे अने ए प्रमाणे आपणे जोईए तो हुं तमने कहूं घणीवार ज्यारे भूमि ठंडी होय छे त्यारे ए भूमिने उकळती करवी पड़े छे उकळती भूमि होय तो ए आपणने फायदाकारक रहे छे हाँ एमां तमारुं मगज गरम थाय छे अथवा तमारा स्वभावमां परिवर्तन आवे छे पण आपणे एम कही शकीए के जो उकळती जमीन होय तो ए जमीननी अंदर लक्ष्मीनुं आवन जावन रहेतुं होय छे अने घणीवार आपणने अचानक लॉटरी के अचानक कोई आपणा नामे धन मूकीने जतुं होय छे अथवा प्रॉपर्टी करीने जतुं होय छे तो त्यारे आवुं बनतुं होय छे अने जो जमीनने उकळती करवी होय तो एमां कई प्रकारनी जमीन छे ऊभी बेठी सूती ए प्रमाणे आपणे जोईए छे अने ए प्रमाणे जोया पछी ज आपणे एनुं निराकरण करी शकीए छे तो आपणे जोईए आजे के भूमिनो एक प्रश्न छे तो आपणे कहीए के भूमि घणीवार ठंडी होय छे अने गरम भूमिनी अंदर तमे शांतिथी रही नथी शकता पण तमे एनी अंदर पैसा घणा कमाई शको छो अने तमारी हेल्थ पण सारी रहेती होय छे ठंडी जमीनमां तमने हेल्थमां भी प्रॉब्लम्स थाय छे पण रहेवा माटे खूब ज शांत अने सरळ जमीन होय छे तो आपणे जोईए के जमीनने उकळती करवा माटे हुं तमने त्रण वस्तु बतावीश केम के तमे मने कीधुं छे के ए मकानने तमारे सेल करवा छे अने सेल करवा माटे आपणे भूमिने उकळती करवी पड़शे तो सौ प्रथम तो हुं बताऊं के एक आवे छे
नाग आवे छे जे हुं तमने बतावीश के कासानो आवे छे ए कासानो नाग आ प्रकारनो होय छे तो ज्यारे कासानो नाग छे एने ભૂમિની અંદર દાટવામાં આવે છે અને ભૂમિને ઉકળતી કરી શકે છે આની સાથે રુદ્રાક્ષ હોય છે રુદ્રાક્ષની સાથે પણ અમુક પ્રકારના મોતી અને સૂર્યના પારા એવી ચાર પાંચ વસ્તુ તમારે ભૂમિની અંદર દાટવાની હોય છે તો જ્યારે કાસાનો નાગ ભૂમિ તમારે ઉકળતી કરવી હોય છે ત્યારે આ વસ્તુ આપણે કરી શકીએ છીએ અને આની સાથે પણ આપણે જોઈએ કે જ્યારે આવું કરવામાં આવે છે ત્યારે તમારી ભૂમિનું આપણે એમ કહીએ કે જો ના વેચાતી હોય એ પ્રોપર્ટી આપણે સરળતાથી વેચી શકીએ છીએ અને આપણે હજી આનો ક્વેશ્ચન છે એના આન્સર કન્ટિન્યુ રાખીએ એ પહેલા હું એક લાઈવ કોલ લઈ લઉં હેલો હેલો હા મેં વાત કરી આપ બોલી નમસ્તે અચ્છા ક્યાં પૂછના હે આપકો अच्छा जनरल लाइफ में तो देखिए अगर आपको पूरी जनरल लाइफ के बारे में जानना है तो कम से कम मुझे आधा घंटा या एक घंटा चाहिए आप एक कोई भी एक क्वेश्चन कर सकते हैं आपकी लाइफ के बारे में ताकि मैं उनका आंसर ये हमारा लाइव प्रोग्राम है तो दे पाऊंगी अच्छा मैंने अपने बच्चों का पूछना है कि उनकी कब शादी भी होगी अच्छा तो बच्चे कितने एक दो किन के बारे में पूछना है आपको बड़े दो बच्चों की अच्छा इनकी शादी एक बार हुई है या बिल्कुल नहीं हुई है हाँ बेटी की एक दफे हुई है हाँ, अच्छा हाँ, तो अब आपको क्या करना है शादी हुई है तो फिर शादी का क्वेश्चन क्यों है वो उसकी ब्रेक हो गई थी ना क्या उसकी ब्रेक हो गई थी शादी अच्छा शादी होके ब्रेक हो गई है हाँ, तो कितना टाइम हुआ शादी कितना टाइम हुआ और ब्रेकअप कितना टाइम हुआ उसको हो गया 8 साल ओके और अभी शादी के लिए वो लड़का देख रही है या कोई चांस से नहीं मिल रहा है हाँ हाँ देख रही है अच्छा देख रहे हैं मगर कोई अच्छा लड़का नहीं मिल रहा है हाँ अभी उसके दो बच्चे भी है ना ओके ठीक है आप मुझे दो चीजें लिखवाइए एक तो आपकी उनकी बर्थ डेट लिखवाइए अच्छा ठीक है बर्थ डेट है उसकी 85 और ज्यादातर वो कौन से कलर पहनती हैं हाँ जी कलर कौन से कलर के कॉस्ट्यूम पहनती हैं अभी तो नॉर्मल ब्लैक एंड यू नो ओके ओके अच्छा देखियो ये मंगलिक है फर्स्ट ठीक है तो आपने शादी से पहले मंगल का निवारण कराया था क्या नहीं अच्छा स्टडी में एक ब्रेक था क्या हाँ जी उनकी जब स्टडी थी उनमें ब्रेक था और कई बार ऐसा भी है वो कर रही है कि जैसे कि हमें पता ही नहीं चलता वो क्या करना चाहती है ओके अगर ये उनकी बर्थ डेट है ज्यादातर वो ब्लैक कलर के कपड़े पहनती है तो मैं बताती हूँ कि उनका मंगल है वो मांगलिक है तो मांगलिक की वजह ऐसा नहीं कि मंगल बुरा होता है मंगल बहुत अच्छा होता है मगर मंगल की विधि विधान शादी से पहले या 18 साल से पहले होना चाहिए तो आपको उसे मंगल और चंद्र दो चीजें इकट्ठा एक ही लॉकेट या अंगूठी में पहनानी है ठीक है मंगल का निवारण करवाना है आपको ताकि वो 27 की तो कोई बात नहीं ना वो तो कर सकते हैं हम अच्छा हमें शादी के लिए करना है तो वो कभी भी कर सकते हैं ठीक है मैं आपको तीन तरह के मंगल दिखाती हूँ कोई भी एक मंगल आपको पहनाना है और मंगल का निवारण भी करवाना है ये दो चीजें आप करोगी तो परमानेंटली उनका शादी का जो चांसेस है वो बनने लगेगा फर्स्ट मैंने उसका भेजे थे पैसे कराने के लिए मैंने बोला था राहु का हाँ तो राहु मंगल और राहु दोनों चीजें तो वो दोनों का सॉल्यूशन एक साथ ही होगा हाँ उन्होंने किया था कब किया था पीछे अच्छा अब वो आपकी बेटी थी या ऐसे ही कर दिया उन्होंने ऐसे ही कर दिया नहीं ये पहला नियम है कि राहु की विधि में इंसान चाहिए जिनका जिनकी प्रॉब्लम है वो व्यक्ति चाहिए हमें और तभी राहु का निवारण होता है ऐसे ही राहु का निवारण नहीं होता है और मंगल की विधि में मंगल उनकी विधि में भी जिनको मंगल है वो इंसान चाहिए हमें विधि करने के लिए तभी होगा मैं आपको दो चीजें दिखा देती हूँ एक तो मंगल दिखाती हूँ तीन तरह के कोई भी एक मंगल पहना सकते हैं और राहु का निवारण करवाना है
तो इंसान वही जाइए जिन्हें मंगल है या राहु है, वो खुद ही अपने हाथों से विधि विधान करेंगे तो ही उनका रिजल्ट मिलेगा। और दूसरी बात, मंगल का नियम है कि जब तक उनकी विधि विधान करके उसे पहना नहीं जाएगा तब तक ये प्रॉब्लम होगी। शायद उनकी दूसरी बार भी शादी होगी तो उनमें भी ब्रेकअप होने के चांसेस है, तो इसलिए दोनों चीजें आपको करवानी जरूरी है। फर्स्ट तो ये मुंगा है, ऐसे जैसे हम मुंगा बोलते हैं तो ये मुंगा है, ऐसे ऑरेंज कलर में आता है और ये रियल है, ठीक है। और आपके पहले हाँ वो भी कह सकते हैं, एक आला है तिकोण आला है क्रॉस ऐसा, ठीक है। इसी में पुखराज बोला था, नहीं हमें मंगलिक, आपकी लड़की मंगलिक है तो उसे मंगल पहनाना है, न पुखराज व जुपिटर पहनाना है, ठीक है। ये है एक एक इस तरह का मंगल आता है, ये हृदय मंगल है, ये कहीं से भी आपको मिल जाएगा या फिर आप फोन करेंगी या आप मेल भेजेंगी तो भी मिल जाता है। और ये भी एक तरह का, ये तीन तरह के मंगल आते हैं। ये मंगल आपको सिल्वर या गोल्ड में बनवा के, मगर राहु की विधि के और मंगल की विधि के बाद करवाना है, ठीक है। आपको ये कहीं से भी मिल जाएगा, और बहुत ऐसे नहीं कि आपकी एक ही लड़की के, और बहुत सारी ऐसे लड़की और लड़के हैं जिनके मंगल है और मंगल की वजह से शादी डिले होती है या शादी होने के बाद ब्रेकअप होता है, तो उनकी वजह से आपको ये करवाना है ताकि आपका जो प्रॉब्लम है वो अपने आप ही सॉल्व होता जाएगा, ठीक है। बस ये मंगल का जो, हाँ आपको मिल जाएंगे। देखो ये हमारा लाइव कार्यक्रम चल रहा है तो आप जो लास्ट में ईमेल आईडी और नंबर आएगा आप उस पर कॉल करेंगे तो भी मैं बताऊंगी कि ये मंगल कहाँ पर अवेलेबल है। और आपको रियल पहनाना है ना कि वो एडी पहनाना है, ठीक है। रियल का पावर ज्यादा है इसलिए। ओके तो बेटे का, अच्छा अब आपको बेटे का क्वेश्चन करेगा, उनका क्या क्वेश्चन करेंगे आप? उसकी भी शादी के, वो उनकी भी शादी के लिए, उसकी नहीं उसकी पहली करनी है। क्या करना? अच्छा बेटे की पहले करनी है? नहीं बेटे की शादी भी हुई नहीं बिल्कुल, बिल्कुल नहीं हुई है। अच्छा तो उनकी भी बर्थ डेट लिखवा दे मुझे ताकि मुझे पता चले कि क्या है, बताइए लिखाइए। फर्स्ट फर्स्ट ओके 86 ठीक है। फर्स्ट जनवरी न्यू ईयर। ओके वो ज्यादातर फ्लावर पसंद करते हैं और जैसे कि खट्टे मीठे फल पसंद करते हैं, खट्टे या मीठे कौन से सादा फ्रूट्स खाते हैं वो? ज्यादा फ्रूट खाते हैं ना। और उनका दिमाग कभी कभी बहुत गर्म रहता है और बहुत कम बोलते हैं, कम बोलते हैं और उसका लुक वेरी नाइस है। ओके तो वो भी अच्छा। और एक बता दो, जैसे कि आपकी लड़की की मंगल है वैसे ही आपके बेटे को भी मंगल है, क्योंकि मंगल वो पीढ़ी दर पीढ़ी आता है, आपके दोनों बच्चों में मंगल है तो दोनों का मांगलिक मंगल की वजह से दोनों मांगलिक हैं तो उनका निवारण करवाना पड़ेगा। और ये प्रॉब्लम्स आपके बेटे में भी आ सकती है क्योंकि मंगल है इसलिए, तो इनका आपको अष्टक विवाह करवाना है ताकि अष्टक विवाह करवाएंगे तो स्पीड में उनके शादी होने के चांसेस है हमें। वो अष्टक विवाह मीन्स हम उनके फेरे पड़वाते हैं, पहले फेरे पड़वाते हैं कलश के साथ या गुड़िया के साथ या पीपल के पेड़ के साथ, तीन में से किसी भी एक के या लक्ष्मी के साथ हम उनके फेरे पड़वाते हैं ताकि उनकी एक शादी मानी जाएंगी और वही अष्टक विवाह होता है। ताकि जैसे पैसे पैसे को खींचता है उसी तरह अगर हम अष्टक विवाह करेंगे तो उनकी शादी जल्दी हो सकती है। ओके तो दोनों बच्चों का आपका निवारण करवाना है तो आप सोच के फिर आप अगर कोई क्वेश्चन है तो फिर भी आप मुझे फोन कर सकते हैं। अगर निवारण कराए तो आप भी कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं, मगर आपको पहले सोचना है और फिर आपको मुझे बताना है, ठीक है। ओके कितने बजे से फोन करूंगा? कल सुबह आप फोन कर सकते हैं। और या ये देखो अभी ये लाइव कार्यक्रम चल रहा है, लास्ट में नंबर आएगा और ईमेल आईडी आएगा तो आप फोन कर सकती हैं, ठीक है। तो मैंने किया इस नंबर पे दो तीन दफा। हाँ तो वो होता है तो वो बोलता है। अच्छा मैं ज्यादातर देखिए जैसे कि मैं आपको और हर एक दर्शक मित्रों को बता दूं कि ये जो नंबर स्क्रीन पर आता है लाइव लाइव प्रोग्राम का आता है, ये एमएटीवी के स्टूडियो का है। लास्ट में जो आएगा वो मेरे घर का लैंडलाइन नंबर है। तो आप जब स्टूडियो में लाइव प्रोग्राम चल रहा है
तब आप कॉल करेंगे तो मैं नहीं उठा पाऊंगी, तो आपको दूसरे दिन कभी भी फोन करना है, सुबह 8 बजे से शाम के 10 बजे तक आप कभी भी फोन कर सकते हैं, ठीक है। अगर स्टूडियो में हम होंगे, आप वहां पर फोन करेंगे तो कोई नहीं उठाएगा। हाँ जी, अगर मैं आज रात को लेट करूं? हाँ चलेगा, और हर एक दर्शक मित्र को बता दूं, अगर एक बार फोन नहीं उठाती हूँ तो आप दूसरी बार तीसरी बार भी ट्राई कर सकते हैं, कि ज्यादातर मैं बाहर रहती हूँ तो आपके फोन का आंसर नहीं दे सकती हूँ, या तो फिर आप स्टूडियो में भी फोन कर सकते हो। 10 बजे तक आप होंगे? हाँ चलेगा, हो जाएंगे 10 बजे के बाद करना आपको, ठीक है, ओके। तो नमस्ते दरेक दर्शक मित्रों ने फरी एक बार जणावी दू के हस्ताक्षरोनी अनुभूति कार्यक्रम नी अंदर आपणो जे लाइव कार्यक्रम चाली रह्यो छे एमां जे स्क्रीन उपर नंबर आवे छे ए आपणो स्टूडियो नो नंबर छे, अने तमे क्यारे पण ए नंबर उपर फोन करी शको छो। एनी साथे जणावो के घणा लोको पाछळमां जे लास्टमां जे प्रोग्राम पूरो थाय छे त्यारे पण नंबर अने ईमेल आईडी आवे छे, तो ए तमे नोट करी राखो, कदाच हुं एक वार फोन ना उठावुं तो तमे बीजी वार त्रीजी वार पण ट्राय करी शको छो। साथ ही जारे स्टूडियो में आ कार्यक्रम चालतो होय छे त्यारे हूँ अहींया होय छुं अने ए फोन घरे वागतो होय छे तो पण हूँ तमने नथी मळी सकती, तो तमारे एक बे त्रण वार ट्राय करवानी एटले हूँ तमने गमे त्यारे अवेलेबल होय छुं, अने एवुं लागे तो तमे स्टूडियो माथी पण फोन करी अने लई शको छो। तो आपणे आजे प्रश्न छे अधूरो अने आपणा लाइव कॉल्स आवी रह्या छे ए आपणे तमे क्यांय नहीं जता, एक नानकडा विराम पछी फरी आ कार्यक्रम अंदर आपणे हाजर थशुं, तो एक नानकडो विराम। मित्रों ब्रेक पछी फरी एक वार विराम अने एक नानकडा ब्रेक पछी आपणे फरी आपणा हस्ताक्षरोनी अनुभूति कार्यक्रम चलाई रह्या छे। तो आपणे जोईए के जे हमणा फोन कॉल्स हतो एवी ज रीते हूँ हजी दर्शक मित्रोने जणावी दऊं के तमारे जो फोन करवो होय तो ज्यारे आ प्रोग्राम चालतो होय त्यारे तमारे नहीं करवानो, बीजे दिवसे करी शको छो, अने एक वार हूँ ना अवेलेबल हो तो तमे बीजी वार त्रीजी वार पण ट्राय करी शको छो, केम के घणी वार हूँ बहार होउं छुं अने घरे पण ફોન વાગતો હોય છે, અથવા તમે એમએટીવી ના સ્ટુડિયોમાં પણ ફોન કરી અને ક્વેશ્ચનનો આન્સર તમે માગી શકો છો। તો આપણે જોઈએ કે હજી આપણો જે પ્રશ્ન હતો ભૂમિનો, કે જે મકાન વેચાતા નથી અથવા કોઈ પણ વ્યક્તિને લેવા છે એ ઉકળતી જમીનવાળા મકાન લેવા છે, તો એ પ્રશ્નનો આન્સર હજી હું કમ્પ્લીટ કરું એ પહેલા એક ફોન લઈ લઈએ। હેલો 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 જી, મેં આપસે વાત કરના ચાહ રહી હું। અચ્છા આપ બોલિયે, આપકો ક્યા ક્વેશ્ચન હૈ ઓર આપકા નામ બતાઈએ આપના। मैं ये क्वेश्चन है कि मैं पढ़ना चाहती हूँ तो मैं पढ़ पाऊंगी कि नहीं पढ़ पाऊंगी, क्या करना है आपको? मैं पढ़ पाऊंगी कि नहीं पढ़। हाँ आप, अच्छा आपको अभी क्या प्रॉब्लम है, आप पढ़ने एक क्वेश्चन क्यों कर रही है मुझे? हेलो हेलो, मैं ये पूछना चाहती हूँ कि मैं पहले नहीं पढ़ी तो अभी पढ़ना चाहती हूँ, पढ़ सकती हूँ कि नहीं? ओके आप मुझे ये बताइए कि पहले एक बार ब्रेक हुआ है क्या? हाँ बहुत साल पहले हुआ। बहुत साल पहले हुआ, और किस फील्ड में आप जाना चाहती हैं अभी? मैं अभी इंग्लिश सीखना चाहती हूँ। इंग्लिश सीखना चाहती हैं, तो ये तो बहुत इजी लैंग्वेज है, पर मुझे भी नहीं आती है। अच्छा सिर्फ यही सीखना है क्या, और भी आपको कैरियर बनाना है? कैरियर इंग्लिश के साथ मीन्स कैरियर भी बनाना है, इंग्लिश भी सीखना है आपको, ठीक है ना? अच्छा चलो ये मैं बता देती हूँ आपको कि ये कैसे करना है और आपका करियर कैसे बनेगा। ब्रिटिश में बनाना है। ओके मैं आपको कुछ क्वेश्चन करती हूँ, उनसे मैं बता पाऊंगी कि आप स्टडी कर पाओगे या नहीं, ठीक है? अच्छा आप मुझे बताइए कि कितने सालों का ब्रेक हुआ स्टडी में? 17 साल का। मीन्स कितने साल पहले आपने स्टडी छोड़ा है? 5 साल, 3 साल, 2 साल? 17 साल पहले। 17 साल पहले छोड़ा है, ओके। और मैं ये भी पूछूंगी कि आपको ज्यादातर क्या चीज पसंद होती है? कोई भी एक चीज, जैसे कि किसी को मोबाइल पसंद है, किसी को फ्लावर पसंद है, किसी को टेरी बैग पसंद है, ऐसी कौन सी चीज आपको पसंद है ज्यादातर? मेरे को तो पढ़ना बहुत पसंद है मगर पढ़ नहीं सकती। क्या? मेरे को पढ़ना बहुत अच्छा लगता है, पढ़ नहीं सकती। ओके ठीक है, चलो आपने जो बताया है उस हिसाब से कि आप आगे स्टडी कर सकती है फर्स्ट, ठीक है। दूसरी बात, आपको स्टडी में ब्रेक हुआ है इसलिए कुछ डिफिकल्ट आएंगी, ये भी फाइनल है। और मैं ये बता दूं, तो आपको मैं दो चीजें दिखाती हूँ, वो दोनों चीजें आपको करनी है, ताकि जगह स्टडी जो है आपका कंटिन्यू रहेगा और जो प्रॉब्लम है वो अपने आप ही सॉल्व होती जाएंगी। ठीक है, एक मैं दिखा रही हूँ आपको ग्रीन पन्ना, ठीक है, ये ग्रीन पन्ना आपको पहनना है स्टडी के लिए। वो किधर से मिलेगा आपको? कोई भी ज्वेलरी शॉप में से मिल जाएगा।
या किसी भी किसी को भी आप फोन कर सकते, बहुत सारी इंटरनेट पे फैसिलिटी होती है, बहुत सारे चैनलों पे आता है, तो आपको कहीं से भी मिल जाएगा। ग्रीन पन्ना है वो ग्रीन पन्ना पहनना है और उनके साथ ये शुक्र दोनों साथ में होने चाहिए, ठीक है, ताकि जो आपका ब्रेक का टाइम है वो थोड़ा कम होता जाएगा और ये चीज अपनी रहेगी। दोनों चीजें, इन दोनों से आपके स्टडी में जो प्रॉब्लम्स है वो अपने आप धीरे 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 सॉल्व होती जाएंगे, ठीक है। अगर सिर्फ स्टडी करनी है तो अगर आपको बाद में उनके बाद करियर बनाना है तो करियर के लिए दूसरा रूल्स है, ठीक है। ये मैंने आपको फर्स्ट बताया कि ये आपको करना है। और एक आता है सर्व कार्य सिद्धि यंत्र, ठीक है। अगर आपको करियर बनाना है स्टडी के बाद, तो स्टडी के लिए ये आपको सिल्वर या गोल्ड में पहन के रखना है और ये आता है सर्व कार्य सिद्धि यंत्र। इनसे इन पर विधि करके अगर आप अपने घर में रखेंगी तो आपकी जो मनोकामना है, जो भी इच्छा है, वो सारी पूरी कर होंगी, ठीक है। आपको मिल जाएगा, आप ये स्टूडियो के फोन पर करेंगी तो भी आपको पता है ये कहाँ से मिलता है, ठीक। हाँ, आपको कहाँ से मिलेगा और इस पर विधि विधान करके आपको रखना है, ऐसे ही नहीं रखना है। क्योंकि जैसे कि हम लक्ष्मी को रिझाते हैं और लक्ष्मी हमारे घर आती है, वैसे ही हमें इस पर विधि करनी है, उसके बाद हमें रखना है। ये आपका करियर में भी आपको हेल्प करेगा कि आपको कौन सी लाइन लेनी है और कहा कौन सा करियर में आप बिग एंड हिट रहेंगे, ठीक है। ये दो चीजें आपको करनी है। और अगर हो सके तो आप ज्यादातर ग्रीन या पिंक या रेड, तीन कलर पहन सकती है। अगर कोई काम करना हो अच्छा स्टडी के लिए या करियर के लिए, तो ग्रीन आपको, रेड और पिंक, तीन कलर के कपड़े पहन के कोई भी काम स्टार्ट करना है, अच्छा, ठीक है। ये बहुत इजी है आपके लिए, ओके। अच्छा, तो मुझे लगता है आपके क्वेश्चन का आंसर आपको मिल गया है, ओके, थैंक यू। बहुत सारे दर्शक मित्रों को ये क्वेश्चन होता है, तो हर एक के लिए अलग अलग सिस्टम होती है और हर एक को अलग अलग अपनी लाइफ के, अपनी लाइफ के लक के बारे में पता चलने के बाद हम उनका सॉल्यूशन कर सकते हैं। अच्छा, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो क्वेश्चन करते हैं कि ये होगा, वो होगा, होगा या नहीं होगा, या ये फ्यूचर में ये राइट है या रॉन्ग है। तो सबसे पहले अगर ये एस्ट्रोलॉजी है या ग्राफोलॉजी है, तो इनकी एक मैथमेटिक्स और साइंस दोनों चीजें इकट्ठा जब होती है तो रियल रिजल्ट मिलता है। जैसे कि हम चाहेंगे दो और दो को प्लस करेंगे तो चार ही बनता है, नोट ए फाइव या थ्री बनता है, तब ये चीज अवेलेबल है कि ये डेफिनेटली सक्सेसफुल होता है लाइफ में। और ये सच्ची एस्ट्रोलॉजी होता है, मगर ये कंप्लीट रियल उनका मैथमेटिक्स और साइंस के हिसाब से होना चाहिए। तो और भी एक अभी क्वेश्चन है, उनसे पहले एक फोन ले लेते हैं। हेलो, हेलो, हाँ हाँ, नमस्कार। नमस्कार, हाँ बोलो, तुम्हारा प्रश्न सोचिए, नाम बनाओ। ना मेरे बेटे के बारे में पूछना है। अच्छा, आपके बेटे, अच्छा आपके बेटे का नाम बताइए। चलिए, बेटे का नाम भारत है। हाँ, और क्या क्वेश्चन है आपको? शादी पूछना है। शादी के बारे में जी। अच्छा, तो पहले आप बताइए कि इनकी एज कितनी हुई है और शादी के टाइम निकल गया है। एज इसकी 35 हो गई। तो ये शादी का टाइम निकल गया हमें जी। तो एक भी बार शादी नहीं की या वो शादी करना नहीं चाहता, ये बताइए फिर। नहीं, कोई मेरी मतलब होता ही नहीं है कुछ। अच्छा, नहीं, कोई लड़की आदमी नहीं बनती। हाँ, हाँ, और बात नहीं बनती। ओके, मींस बात ही नहीं बनती। अगर चांसेस लड़कियां देखते हैं। हाँ जी, ठीक है, ओके जी। मैं आपको पूछूंगी कि पहले एक भी को किसी भी तरह से आपने विधि विधान करवाया है क्या? क्या किसी को दिखाया है एस्ट्रोलॉजी के बारे में या उनके बारे में? कभी नहीं दिखाया। नहीं, ये 35 की एज तक आपने कुछ नहीं किया? नहीं। ओके, राइट, आप मुझे, कोई बात नहीं, अभी जब जब जाएंगे तब सवेरा, ऐसा हुआ ना? थैंक यू। हाँ, तो जब जाएंगे तब सवेरा, और ये तो हम देखेंगे कि शायद आपको चांस लगेगी कि शादी करवा दें। ओके, चलिए, आप बताइए कि उनकी बर्थ डेट क्या है और उनका नाम, उनका नाम फिर से मुझे बता दीजिए। नाम भारत है। ओके, मींस थ्री। और आप उनकी बर्थ डेट बताइए मुझे। 4/76।
76 ओके 35 हो गए हैं। अगर ये इनकी पोर्ट्रेट है, उनका नेम भारत है, तो इनके हिसाब से मैं बता सकती हूँ कि 36 जब उसे लगेगा एज, 36 जब स्टार्ट होगी तब उनकी शादी के चांसेस है। फर्स्ट ऑलरेडी दो टाइम शादी का चला गया है, ठीक है, ये थर्ड टाइम है। अच्छा, दो टाइम जो गया है उनका एक रीजन है, ठीक है। अगर उनकी होरोस्कोप हम देखेंगे तो उनमें एक तो शुक्र है वो डाउन है। अच्छा अच्छा, और शुक्र के साथ उसको एक योग बनता है, जैसे कि व्याघ्यात योग है, तो उनके अगर होरोस्कोप देंगे तो व्याघ्यात योग या व्यतिपात योग दोनों से एक योग बनता होगा। जी जी, अगर इनका नेम और बर्थ डेट के हिसाब से ये दो जब भी आप उनकी होरोस्कोप खोलेंगे तो इनमें लिखा हुआ होता है या व्याघ्यात योग या व्यतिपात योग। इनसे लाइफ में बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो नहीं होती है। और अगर ये दो टाइम शादी का चला गया है, अगर तीसरी बार हम नहीं करेंगे इनका सॉल्यूशन, तो ये 36 भी कंप्लीट हो जाएगा उनका। क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि लाइफ में बहुत सारी चीजें ऐसी होती है जिनका निवारण क्या कर सकते। अच्छा, फर्स्ट उनका निवारण है व्याघ्यात योग या गतिपात योग का, उनकी परफेक्ट विधि करनी है। अच्छा अच्छा, उनमें भारत मुझे चाहिए तभी उनकी विधि होती है। किसी भी इंसान अगर ये विधि करता है तो उनमें भारत होना चाहिए, तो ये विधि होगी। अच्छा जी, फर्स्ट। दूसरी, उनकी आपको कुंभ विवाह करवानी है। कुंभ विवाह? हाँ, कुंभ विवाह करवाना है। ये दो चीजें आपको करवानी है। मांगलिक तो नहीं है? नहीं नहीं, वो मांगलिक नहीं है। अच्छा, मांगलिक नहीं है। अगर मांगलिक होता तो एक बार शादी होकर टूट जाती या एंगेजमेंट होगी अभी तक टूट जाती उनकी, मगर वो मांगलिक नहीं है। और उनका शुक्र इतना डाउन है कि वो जब जाते हैं लड़की देखने या लड़की देखने आते हैं तो इनकी जो एक इंप्रेशन होती है वो बिल्कुल डाउन हो जाती है। डाउन हो जाती है, ना कुछ क्वेश्चन कर सकते हैं, ना कुछ ऐसा होता है, कोई रीजन ऐसा होता है जिनकी वजह से वो आंसर नहीं कर पाते हैं। अच्छा, या फिर चॉइस ही नहीं कर पाया वैसे ही वापस आ जाते हैं। तो आप लोग इन्हें रियल शुक्र पहनाना है। अच्छा अच्छा, ठीक है। फर्स्ट कौन सी मैं आपको दिखा देती हूँ? नहीं नहीं नहीं, शुक्र दिखा दो। एक तो कुंडली उनकी होरोस्कोप में व्याघ्यात योग या व्यतिपात होंगे जी, फर्स्ट। दूसरी आपको कुंभ विवाह करवाना दो। अच्छा ठीक है, और तीसरे आपको शुक्र पहनाना है। तो मैं शुक्र आपको दिखा देती हूँ कि वो डायमंड ही आता है, तो डायमंड आपको और सिल्वर या व्हाइट गोल्ड में पहनाना है, ना कि गोल्ड, ना कि येलो गोल्ड में। तो ये शुक्र है। तो कौन सी उंगली में क्या? फर्स्ट ये एक राउंड वाला आता है और एक स्क्वायर वाला आता है। इनमें बहुत सारे शेप आते हैं, मगर दो में से एक ही शेप पहना है, या आप ऐसे स्क्वायर में पहनाएंगे या राउंड में पहनाएंगे, दो में से एक ही आपको शुक्र पहनाना है और इस उंगली में शुक्र पहनाना है, ठीक है। जिन पर हम विधि विधान करते हैं जी, ये उंगली में आपको शुक्र पहनाना है, या तो फिर आप गले में पहना सकती है, मगर ये फाइनल है, या सिल्वर या व्हाइट गोल्ड में ही पहनाएंगी, नो येलो गोल्ड। अच्छा ठीक है, तो आपको तीनों चीजें करनी है। अगर और भी आपको कंफ्यूजन है तो आप मुझे फोन कर सकती है या मेल भी कर सकती है, ठीक है। तो इसकी और इसकी लाइफ कैसी रहेगी? उनकी लाइफ बहुत अच्छी है, मगर सारी लाइफ में स्लो काम चल रहा है और सभी जगह वो निराश होते हैं, क्योंकि ये जो विधि है उनकी 5 साल की उम्र हो तब ये आपको करनी थी, जो आपने नहीं करवाई है, शायद आपको पता ही नहीं है। पता नहीं था, जब बच्चा 5 साल या 10 साल का होता है तब ये विधि विधान हो जाना चाहिए। उसके काम के बारे में थोड़ा बताइए। अभी ये लाइव कार्यक्रम चल रहा है, बहुत सारे कॉल आ रहे हैं और बहुत सारे क्वेश्चन का आंसर करना है, तो आपको अभी एक क्वेश्चन का आंसर मैंने किया है, तो हर एक दर्शक मित्र को एक ही क्वेश्चन का अलाउट है, तो आप मुझे बाद में भी फोन कर सकते हैं। अच्छा, थैंक यू जी, ओके बाय। अच्छा, तो हमें आपने जो है कि दरेक दर्शक मित्रों ने कि आ लाइव कार्यक्रम चालू है, घना दर्शक मित्रों ने प्रश्न करवा हो चे, अने पछी मने कम्प्लेन भी आवे चे कि अमारो फोन नथी स्टूडियो में लेता कि नथी घरे लेता, तो दरेक दर्शक मित्रों ने एक ज क्वेश्चन अलाउड छे, बीजा जो क्वेश्चन करवा हो तो तमे स्टूडियो ना फोन पर अथवा अमारा फोन पर तमे कॉल करी सको छो। अने हजी आपणो कार्यक्रम चालू छे, આપણે હજી ક્વેશ્ચનોના આન્સરો આપવાના છે, એક નાનકડા વિરામ પછી આપણે ફરી આ કાર્યક્રમની અંદર કન્ટિન્યુ રહીશું। તો દર્શક મિત્રો ક્યાંય નહીં જતા, ટીવીની સામે બેઠા રહેજો, એક નાનકનો બ્રેક। ટીવીના કાર્યક્રમમાં હું ગ્રાફોલોજીસ્ટ ડોક્ટર કૌશલા દેસાઈ, ફરી એકવાર આપણે બ્રેક પછી આપણે કન્ટિન્યુ રહેશું અને આપણો જે ક્વેશ્ચન હતો એ ક્વેશ્ચનનો આન્સર આપણે પૂરી કરી શકશું।
तो आज एटला बधा क्वेश्चनो आवे एला एटला बधा फोन कॉल्स आवे छे के हजी गया वखतनो प्रश्न पण हजी आपणे आज अहीं अधूरो रहेशे मने एवुं लागे छे। तो हुं पहेला एक फोन नो आंसर करी दऊं। हेलो हेलो हां जी, आई वांट टू आस्क अबाउट माय सन। ओके, आप हिंदी या गुजराती में बात कर सकते हैं? हिंदी इंग्लिश। ओके ठीक है, आप बताइए आपको क्या क्वेश्चन करना है। क्वेश्चन आप पहले क्वेश्चन करें, फिर मैं आप जो मैं जो पूछूंगी आपका आंसर देना है आपको। अच्छा जी, बोलिए। उसका नाम है गुरदीप। ओके, उसकी शादी के बारे में पूछना है। बिकॉज़ ही वाज डिवोर्स वंस एंड इट डजंट वांट गेट मैरिड अगेन, इट डजंट डू व्हाट वी टेल हिम, इज जस्ट ऑकवर्ड। राइट, अच्छा कब डिवोर्स हुआ उसका? ओह दैट वाज इन एट 7 8 इयर्स अगो। ओके, 98 को डिवोर्स हुआ? नो नो, 2003 में 3 4 में। हां ओके, 3 या 4 में डिवोर्स हुआ। हां जी ठीक है। अच्छा आप मुझे ये बताइए कि उनकी वो ज्यादातर उसका नेचर कैसा रहता है? वो अकेले रहते हैं या लोगों में घिरे रहते हैं या उनसे इंसान? इवन ही इज विद पीपल बट ही स्टिल फेवरेट। ओके, पहले तो आप हिंदी में बोलिए फिर से बोलिए या गुजराती में रहते हैं? अकेला अकेला रहता है। अच्छा मीन्स अकेले रहते हैं। ओके, और ये शादी के बाद हुआ या पहले से अकेले रहता है? पहले से ऐसा था। अच्छा पहले से ऐसा था, अकेले अकेले रहता था, इतना मिक्स नहीं होता है। ओके, अब उनकी एज कितनी है ये बताइए, या उनकी कौन सी साल में बर्थ डेट है? बर्थ है 16 सितंबर 73। ओके 73, और अगर ये अकेले रहते हैं अभी या पहले से? अकेले अकेले रहते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि उनको एक नक्षत्र की विधि करनी है। ठीक है, क्योंकि उनका नक्षत्र ठीक नहीं है, उनकी वजह से ये प्रॉब्लम्स हो रही है, और आपको एक छोटी सी चीज करनी है। ठीक है, मैं जैसे जैसे बताऊ वैसे आपको करना है, ताकि उनकी शादी के चांसेस बन सकते हैं। फर्स्ट, और उसे ही पहनाना है जुपिटर या गुरु, जैसे गुरु पोखराज बोलते हैं, जुपिटर कोई भी एक चीज पहना सकते हैं, तीनों एक ही है। ठीक है, वो आपको फर्स्ट पहनाना है, साथ में आपको एक विधि करनी है छोटे से, जैसे कि ब्राउन कलर का कपड़ा लेना है आपको, चॉकलेट कलर का, उनमें आपको मसूर की दाल रखनी है। अच्छा जी, आधा किलो रख सकते हैं आप। अच्छा ठीक है, आधा किलो मसूर की दाल रखनी है, उनपे एक गणपति की मूर्ति रखनी है। गणपति का स्फटिक के होने चाहिए या मंगल के होने चाहिए? ठीक है, उस पर आपको मंगल के या स्फटिक के गणपति रखने हैं। हाँ जी, उन पर रेड कलर के फ्लावर रखने हैं। हाँ जी ठीक है, एक कोकोनट लेना है। हाँ जी, उनपे आपको लाल धागा बांधना है। हाँ जी, फिर उनपे से 7 बार आपको उतारना है, जो मैंने रखा, मैंने रखने के लिए बोला उस पे से। हाँ जी ठीक है, 7 बार राइट बार करना है, उनपे से उतारना है, फिर वो आपके बेटे पे से उतारना है। अच्छा जी ठीक है, और उसे पानी में बहा देना है सारी चीजों को। जैसे कि मैंने ब्राउन कलर का कपड़ा बोला, मसूर की दाल बोली, ठीक है, उनपे गणपति बोले मंगल के या स्फटिक के, और उनको फ्लावर उसको डालने हैं, और जैसा कि चावल है, ये अबील कलाल कमको है, सारी चीजें डालनी है, पर कोकोनट ऐसे 7 बार करना है, मगर कोकोनट पे भी रेड धागा होना चाहिए। अच्छा ठीक है, सारी चीजें पानी में बहा देनी है आपको, सारी ऐसे बांध के वो कपड़े में। यस, सारा ये, फिर अगर 7 बार आपके बेटे पे से उतार लेंगी तो ये सारी चीजें आपको पानी में बहा देनी है। कोई भी दिन आप कर सकते हैं, कोई भी दिन, मगर सूरज ढलने से पहले, सूरज ढलने के बाद नहीं। अच्छा जी ठीक है, आपको ये करना है, और साथ में आपको बिल्ली पत्र आते हैं सिल्वर में। हाँ जी, वो आपको 7 घरों में बांटने हैं। 7 घरों में? हाँ, 7 मीन्स कोई भी 7 लोग हो। अच्छा जी, हमारे जो जान पहचान के 7 पीपल को आपको वो देने हैं, एक एक पत्र। हाँ, एक एक, वो सिल्वर में आता है, 3 पत्ते इकट्ठे आते हैं। मैं आपको दिखा दू वो चीज आपको करनी है। ठीक है, जैसे की डाल दिया है, हाँ, ये देखो, ये ऐसे बिल्ली पत्र सिल्वर में आता है। ठीक है, ये आपको 7 लोगों को गिफ्ट करना है, मगर ये विधि होने के बाद। ठीक है, अगर हम ये सिर्फ इतना करेंगे तो भी आपकी जो ये प्रॉब्लम है वो अपने आप सॉल्व होती जाएंगी, और इनका सोल्यूशन आपको मिलेगा, और उनकी शादी फिर से होगी। क्योंकि इनके एक ही घर में, जैसे कि हमारे 12 घर होते हैं होरोस्कोप में, उनमें एक ही घर में एक से ज्यादा ग्रह है, उनकी वजह से एक भी ग्रह उनका काम नहीं कर रहा है।
हाँ जी ठीक है, जैसे कि काम है, उनका नेचर है, उनकी शादी है, कुछ भी नहीं हो रहा है। एक ही घर में जब एक से ज्यादा ग्रह होते हैं तो ऐसे बच्चों को प्रॉब्लम्स होती है, और आपको नक्षत्र की विधि भी साथ में करवा लेनी है। अच्छा ठीक है, फिर आपको स्टोन पहनाना हो तो पहनाइए, ना पहनाना तो कोई बात नहीं, मगर ये दो चीजें तो आपको करनी है। हाँ यस, हमें हम आप स्टोन नहीं पहनाएंगे तो चलेगा, मगर ये दो चीजें आपको डेफिनेटली करनी है। कहीं भी आप किसी को भी गिफ्ट कर सकते हैं, आपको जान बजन, हाँ वो अच्छा रहता है, हमारा भी गुड लक रहता है, और जिनको देंगे उसका भी गुड लक रहता है। ठीक है, ओके बाय। अच्छा, अब तो हमने देखा कि बहुत सारे ऐसे दर्शक मित्र हैं जिनको क्वेश्चनों का आंसर चाहिए, हम क्लियरली समझाते हैं और आपको ये करना है, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत सारे लोग हमसे मिल नहीं पाते हैं, बहुत सारे लोगों का फोन नहीं अटेंड कर पाते हैं। तो अगर आपको क्वेश्चन है तो एमएटीवी के एड्रेस पर भी आप मेल कर सकते हैं या फोन कर सकते हैं, या यहाँ पर भी क्वेश्चन आप लिख कर भेज सकते हैं, ताकि हमारा जो नेक्स्ट एपिसोड होगा उनमें हम सारे क्वेश्चनों के आंसर करते हैं। और ये लाइव प्रोग्राम है तो आप फोन करके भी आप मुझे पूछ सकते हैं। तो अभी और भी पिछले एपिसोड का क्वेश्चन वहीं के वहीं खड़ा है, और एक कॉल ले लेते हैं। हेलो, हेलो, हाँ बोलिए। मैंने अपनी बेटी के बारे पूछना था। अच्छा, आप पहले आपका नाम बताइए और कहाँ से बात कर रहे हैं ये भी बताइए, ताकि मुझे भी पता चले। अच्छा, से बात कर रही हूँ। आपका नाम बताइए। मेरा नाम अमीना है। ओके, आपका क्वेश्चन क्या है ये बताइए मुझे। बेटी के बारे पूछना था, स्टडी के बारे। ओके, मगर क्या पूछना चाहती है, कोई भी एक क्वेश्चन कर सकते हैं आप। कि उसके मतलब स्कूल प्रोफेशन में जाएगी, बेटर होगा उसके लिए। क्या होगा, कौन सा प्रोफेशन गुड होगा उसके लिए, बेटर होगा सिर्फ कौन सा गुड होगा ऐसे। मुझे क्लियर क्वेश्चन नहीं समझ आया, कौन से प्रोफेशन में जाएगी। अच्छा, कौन से प्रोफेशनल में जाएंगे। अच्छा, वो उनके लिए मुझे कुछ चाहिए, जैसे कि उनके सिग्नेचर मुझे चाहिए कौन से प्रोफेशनल में जाने के लिए, या उनकी होरोस्कोप चाहिए मुझे। तो दोनों से एक चीज मुझे मेल कर सकते हैं आप। अच्छा, या पोस्ट कर सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ उसकी बताएं। नहीं, डेट ऑफ बर्थ से करियर के बारे में हम नहीं जान सकते, बहुत सारी चीजें जान सकते हैं, मगर अगर आपको करियर कोई चूज करना है तो उनके लिए आपको मुझे सिग्नेचर कंप्लीट देनी पड़ेगी। तो मैं जनरली बता दें, मैं अगर बताऊं तो। मगर जनरल भी नहीं बता पाएंगे, स्टडी के बारे में वैसे ही जनरल। जनरल कैसे मगर। अच्छा, आपने जो स्टडी का क्वेश्चन किया उनके लिए सिग्नेचर या होरोस्कोप चाहिए, ठीक है। जनरल में आप क्या जानना चाहती है मुझे ये बताइए। ओके, अब मुझे उनका नाम नाम बताइए। उनका नाम है जैनब। जैनब, ओके। ज्यादातर वो हिट एंड फिट रहते हैं, बट कभी कभी एक प्रॉब्लम नहीं खत्म होती है, दूसरी नहीं तो तीसरी प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। यस या नो। अच्छा, नहीं होता है या नहीं होता है, मैं ये पूछ रही हूँ। पढ़ाई में बिजी रहती है। क्या है। मैंने कहा पढ़ाई में ही बिजी रहती है। अच्छा, फुल टाइम वो बिजी रहती है, मगर ऐसा होता है कि एक काम कंप्लीट ना हो तो दूसरा ना हो तो तीसरा, कंटिन्यू मीन्स बिजी रहती है, जैसे आप बोल रही है वैसे होता है। ठीक है, होता है। और उसकी बॉडी फैट हो रही है या नहीं, क्या हो रहा है, मोटी हो रही है या नहीं। हो रही है, पहले से मोटी है जी, मोटी, अभी और भी मोटी होगी। अगर जैनब नाम है तो उनका, ठीक है। अच्छा। उनको आपको एक दो चीजें करनी है, एक तो उनके कैरियर, अभी मुझे पता चल गया कि उनका कैरियर क्या है बस, मगर फिर भी मुझे सिग्नेचर यह चाहिए। अगर उनको परफेक्ट कैरियर बनाना है तो, मगर उसके लिए आपको एक गार्मेट या मैग्नेट, दोनों से एक चीजें पहनानी होगी, ठीक है। अच्छा, गार्मेट या मैग्नेट दोनों से एक चीज पहनाएंगे। अच्छा, तो उनकी बॉडी जो फैट हो रही है वो जैसे है वैसे रहेंगी, वरना और भी फैट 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 होंगी। अच्छा, क्योंकि उनके ग्रहों का पावर इतना बढ़ रहा है कि जिनकी वजह से ये फिजिकली प्रॉब्लम्स होगी। अच्छा, और आगे जाके बहुत प्रॉब्लम्स होगी, जिनका सॉल्यूशन साइंस में भी हमारे पास कई बार नहीं होता है और मेडिसिन में भी नहीं होता है, ये ग्रह के हिसाब से होता है। तो मेरा भी बता दें प्लीज जल्दी। अच्छा, अभी ये लाइव कार्यक्रम चल रहा है, यहाँ पर एक और एक ही क्वेश्चन और एक ही पीपल। मेरा भी जनरली नहीं, जनरली नहीं, आपको अभी मुझे फोन करना पड़ेगा या ये प्रोग्राम खत्म होने के बाद आपको मेल करना पड़ेगा,
क्योंकि अभी और भी फोन आ रहे हैं, उनको भी हैंडल करना है. एक पीपल को एक ही क्वेश्चन. ठीक है, ठीक है. फिर मुझे ही कंप्लेन आती है कि हमारा फोन नहीं उठाते. अच्छा, ठीक है, ओके. सॉरी, मैं आपका क्वेश्चन का आंसर नहीं दूसरा देता है. तो हर एक दर्शक मित्र को और दरेक दर्शक मित्र ने जणाई दो कि आ कार्यक्रम लाइव चालू रहे थे અને એટલા બધા ફોન કોલ્સ આવે છે અને મને સૌથી વધારે કમ્પ્લેન મને અને એમ ટીવીમાં આવે છે કે અમારા ફોન અટેન્ડ નથી કરતા અને અમારો ચાન્સ નથી લાગતો ક્વેશ્ચન કરવા માટે. તો એક વ્યક્તિને એક જ પ્રશ્ન પૂછવાનો અલાવ છે અને જનરલ પ્રિડિક્શન માટે તમારે મને પ્રોપર સિગ્નેચર અથવા બર્થ ડેટ ટાઈમ પ્લેસ લખીને મોકલવું પડશે તો જ હું જનરલ પ્રિડિક્શન કરીશ. કેમ કે જો જનરલ પ્રિડિક્શન કરવા બેઠીએ તો મારે ઘણા બધા ક્વેશ્ચનો તમને કરવા પડે છે અને ક્વેશ્ચનના આન્સરોમાં મિનિમમ અડધી કલાકથી કલાક જેવો થતો હોય છે. તો તમારે એના માટે મને જનરલ ક્વેશ્ચન માટે ફોન કરવો પડશે. તો આપણે જોઈએ કે આ હસ્તાક્ષરોની અનુભૂતિ કાર્યક્રમ કન્ટિન્યુ ચાલુ છે અને હજી પણ તમારે જો કોલ કરવો હોય અને પ્રશ્ન પૂછવો હોય તો પૂછી શકો છો. અને આપણા આ કાર્યક્રમની અંદર હવે લાસ્ટ બહુ થોડો સમય રહ્યો છે અને સ્ક્રીન પર ઈમેલ આઈડી અને નંબર આવી રહ્યો છે. તો દરેક દર્શક મિત્ર એને નોટ કરે અને નોટ કરી અને જો પછી કોઈ ક્વેશ્ચન રહે છે તો તમે મને મોકલી શકો છો એમએટીવીના એડ્રેસ પર, આ નંબર પર અથવા ઈમેલ પર પણ તમે મોકલી શકો છો. અને સાથે દરેક દર્શક મિત્રોને જણાવી દઈએ કે આ કાર્યક્રમ હસ્તાક્ષરોની અનુભૂતિ આપણે દર સોમવારે 9-10 અને દર શુક્રવારે 8:30-9 આવે છે. તો આપણે હજી જોઈએ કે એક ક્વેશ્ચન આજે કમ્પ્લીટ કરી લઈએ પછી આપણે આવા હજી બધા ફોન કોલ્સ આવી રહ્યા છે તો ફોન પણ આપણે હજી વેઇટિંગમાં છે. તો વેઇટિંગમાં ફોનને આપણે આ વખતે ઉભો રાખી અને ક્વેશ્ચન પૂરો કરીએ. તો મને એમ કીધું કે જમીનનો જે બિઝનેસ છે એ બિઝનેસને અને જમીનને ઉકળતી કરવા માટે અથવા તો એ બિઝનેસની પ્રોપર્ટીના બિઝનેસની અંદર જો વધારે આપણને ફાયદો જોતો હોય તો હજી હું તમને ત્રણ વસ્તુ બતાવું છું. એ ત્રણ વસ્તુનો યુઝ કરી અને જમીન તમે પાવરફુલ અથવા તો વાસ્તુશાસ્ત્ર પ્રમાણે કરી શકો છો. તો મેં આપણને દેખાડ્યો એક કાસાનો નાગ બતાવ્યો, સાથે આવશે એક આવશે વાસ્તુ લોટી. આ વાસ્તુ લોટીને તમે ઘરની અંદર બાંધી શકો છો અને નેગેટિવ દૂર કરી અને પોઝિટિવ કરી શકો છો અને જમીનને ઉકળતી કરી શકો છો. સાથે આવે છે એક સંપૂર્ણ યંત્ર આવે છે જે વાસ્તુ યંત્ર છે. તો આપણે જોશું કે સંપૂર્ણ વાસ્તુ યંત્ર આવે છે. આ વાસ્તુ યંત્રને તમે ઘરમાં રાખી અને એને વધારે આપણે વધારે નફો લઈ શકીએ એવું આપણે પૂરું કરી શકીએ કે આપણે જે ધારેલું છે એ કાર્ય પૂરું થાય અને જમીનનો બિઝનેસ ખૂબ જ સારો એવો ચાલે. તો આ વાસ્તુ યંત્ર છે. જ્યારે જ્યારે જેવી જમીન છે એ પ્રમાણે આપણે જો કામ કરશું તો એમાં આપણને ચોક્કસ ફાયદો રહેશે. અને આની અંદર ઘણીવાર દુશ્મનો આપણી ઉપર હાવી થતા હોય છે અને આપણને નુકસાન પહોંચાડવા માટે પણ ઘણી ટ્રાય કરતા હોય છે. તો એની માટે આવે છે એક બગલામુખી યંત્ર. તો આ જે બગલામુખી યંત્ર છે એની ઉપર વિધિ વિધાન કરી દુશ્મનોને હરાવવા માટે આનું જો સ્થાપન કરવામાં આવે તો એ આપણે કરી શકતા એ શક્યતા થઈ શકતી હોય છે. અને આપણે જોઈએ કે આ વસ્તુ બહુ ઇઝી નથી, આને કન્ટિન્યુ તમારે ફિલઅપ કરવું પડે છે. એટલે કે તમારે કન્ટિન્યુ આની વિધિ વિધાન બધું કરવું પડે છે. જો તમે એની માટે તૈયાર હો તો આપણે આ વસ્તુ કરી શકીએ છીએ. એવું નથી કે જમીનના બિઝનેસની અંદર જ આ પ્રોબ્લેમ્સ હોય છે, પણ આપણે જ્યારે આપણું પોતાનું ઘર હોય છે ત્યારે પણ આ વસ્તુને આપણે મૂકવાથી અથવા વિધિ વિધાન કરવાથી ખૂબ સારો એવો ફાયદો થાય છે. તો આપણે આજે ગ્રાફોલોજીનો કાર્યક્રમ છે હસ્તાક્ષરોની અનુભૂતિમાં. તો જે તમારો ક્વેશ્ચન હતો જે જમીન મકાન નહોતા વેચાતા એના માટે, અને આપણે જોઈએ કે આજે નવરાત્રીનો કાર્યક્રમ નવરાત્રી ચાલી રહી છે તો ઘણા બધા દર્શક મિત્રોએ મને ક્વેશ્ચન કરીને મોકલ્યો છે કે જો નવરાત્રીની અંદર અથવા તો લક્ષ્મી વિધિ શું છે અને લક્ષ્મી વિધિ કઈ રીતે થાય છે. તો હું દરેક દર્શક મિત્રોને જણાવી દઉં કે લક્ષ્મી વિધિ ઘણા બધા પ્રકારની હોય છે. ઘણીવાર ગ્રહોની વિધિ હોય છે, દિવાળીના તહેવારોમાં થાય છે, અમસ્તા પણ તમે લક્ષ્મીને લાવવા માટે વિધિ કરી શકો છો. સાથે એની ઘણી બધી અલગ અલગ પ્રકાર હોય છે કે જે જ્યારે જરૂર હોય છે ત્યારે આપણે એનો યુઝ કરી શકીએ છીએ. સાથે લક્ષ્મી વિધિમાં મિનિમમ 1-2 કલાક તમને વિધિ કરતા થતી હોય છે. ઘણીવાર આપણે શ્રી યંત્ર પર પણ વિધિ કરી શકીએ છીએ, ગણપતિ પર મંગળના ચંદ્રના કે ચાંદીના ગણપતિ પર વિધિ કરી શકીએ છીએ, સ્ફટિકના ગણપતિ પર વિધિ કરી અને વિધિ સિદ્ધિ આપણે મેળવી શકીએ છીએ. ઘણા દર્શક મિત્રો એકવાર મને 1-2 ક્વેશ્ચન ઘણીવાર કરેલા છે કે જો અમારા પૈસા બ્લોક થઈ ગયા હોય અથવા તો એ પૈસા આપણે જે વયા ગયેલા પૈસા પાછા જોતા હોય તો આપણે એના માટે શું કરવું. તો આપણે જોશું કે એ ક્વેશ્ચનનો આન્સર આપણે કન્ટિન્યુ રાખશું.
પણ આપણી પાસે ટાઈમ બિલકુલ નથી, આપણો આ પ્રોગ્રામ પૂરો થઈ રહ્યો છે, પણ આ જે ક્વેશ્ચન છે કે જો તમારી પાસેથી લક્ષ્મી વૈગી હોય અથવા લક્ષ્મી બ્લોક થઈ ગઈ હોય તમારી, તો એને આપણે કઈ રીતે પાછી મેળવી શકીએ છીએ, તો એ ક્વેશ્ચન આન્સર માટે આપણે તમારે વેઇટ કરવો પડશે. સોમવારે આપણે 9-10 ની અંદર આ હસ્તાક્ષરોની અનુભૂતિ કાર્યક્રમ કન્ટિન્યુ રહેશે અને પ્રશ્નોનો ઉત્તર આપશું. આ સાથે આજનો આ કાર્યક્રમ અહીંયા આપણો પૂરો થઈ રહ્યો છે. મારી તરફથી અને ડોક્ટર કૌશલા દેસાઈ તરફથી અને એમએટીવી તરફથી દરેક દર્શક મિત્રોને નવરાત્રીની શુભકામના અને ખૂબ દિલ ખોલીને ગરબા રમો એવી મારી શુભકામના છે. તો દરેક દર્શક મિત્રો નમસ્કાર. Gadari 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 gama gani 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 gama gani gani gama gani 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 gani gani